अभी ड्रोन भी कोई उड़ाएगा ना तो पूरा एक स्मोक का एक लेयर दिखेगा। बाइक का वार्म अप हो रहा है। हाँ ले जाओ। हैप्पी दिवाली अच्छे से बोलेंगे बाहर में। हेलो एवरीवन, हैप्पी दिवाली। Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it. तो अभी हम जा रहे हैं अरशद भाई के इधर में। अभी हम लोग जा रहे हैं GMC टावर के ऊपर और वहाँ से थोड़ा व्यू देखेंगे। यहाँ से दिखेंगे पूरा नज़ारे, यहाँ से दिखेंगे पूरा, आगे से दिखेगा शायद, इधर से दिखेगा। में कुछ है ऐसा बोलते हैं सब लोग, निगेटिव एनर्जी है। तो बात ऐसा है कि अभी कुत्ते डॉग्स इतने भाग रहे हैं, मैंने देखा थोड़ी देर पहले, ऐसे भाग रहे हैं जैसे वो लोग लाइक बम बम। रास्ते में मत मारो यार, खेलो बम बम से मत खेलो, क्योंकि एनिमल्स को बहुत ही ज़्यादा हर्ट होता है इससे। वो लोग के कान बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। पूरा स्मोकी हो गया, पूरा पोल्यूटेड हो गया, एनवायरनमेंट पूरा पोल्यूटेड हो गया। फुलझड़ी जलाओ, फुलझड़ी जलाओ। तो कज़न का एक पेट है डॉगी, तो उसका नाम है फ्लफी। तो मेरे कज़न ने बोला कि वो जब आज ये सब जला रहे थे बाहर में, वो दम लगा के दौड़ के मतलब भागा वो पूरा, और पूरा काँप रहा था वो। उसका कान बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होता है। कुत्ते बिल्ली भी कुछ, एक भी कुत्ते नहीं है आज रास्ते में, वो छुपे हुए हैं कहीं पे शायद, ये रास्ता में मार है। और लोग यहाँ पे ब्रिज के ऊपर से मजे कर रहे हैं। तो ब्रिज जो है यहाँ से देखिए कितना पोल्यूटेड हो गया, आपको दिखाई नहीं देगा लेकिन शायद दिख रहा होगा कितना पोल्यूशन। ऐसा लग रहा है कि फॉग हो गया, कोहरा छाया हुआ है, लेकिन ये कोहरा नहीं है, फॉग नहीं है, ये है स्मोक। कितना स्मोक हो गया। अगर अभी ड्रोन भी कोई उड़ाएगा ना तो पूरा एक स्मोक का एक लेयर दिखेगा नीचे में, जो लाइट से दिखता है पूरा स्मोक। रात को यहाँ पे पुलिस भी नहीं है क्या यार, लेकिन ट्रैफिक पुलिस भी रहना चाहिए मुझे, मेरे हिसाब से रात को।
आज तो ब्लॉग ऐसे ही बनाया मैंने, वैसा तो कुछ स्पेशल नहीं है। जैसे जाने का प्लान था गांधी मंडप के ऊपर, लेकिन रात हो चुका था इसलिए नहीं गया। और यार क्या फेंक के गया है, डर ही लगता है यार, कुछ भी फेंक देते हैं, बॉम्ब वॉम्ब फट जाता है। आजकल हर कोई एक ही बात बोलता है कि मैं खुश नहीं हूँ, मेरे लाइफ में सब कुछ है लेकिन फिर भी मैं खुश नहीं हूँ। इसका रीज़न क्या हो सकता है? अब लोगों को क्या लगता है कि इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न यही है कि लोगों को सोशल मीडिया में रह के ऐसा लगता है कि नहीं, मेरे पास तो खुशियाँ है इस टाइनी बॉक्स में, मतलब कि मोबाइल में सब तो है, इस चीज़ में, इस बॉक्स के अंदर खुशियाँ चाहिए खुशियाँ मिलता है, दुख चाहिए दुख मिलता है, एवरीथिंग। तो इसीलिए लोग तय नहीं कर पाते कि एक्चुअली चाहिए क्या लोगों को, व्हाट दे वांट। तो यही बात है कि मोबाइल के साथ ज़्यादा अगर आप चिपकोगे तो ऐसा ही होता है। मतलब मोबाइल के साथ आजकल हर कोई चिपक के रहता है, हर चीज़ मोबाइल में होता है, हर एक चीज़। अब आप दिवाली मना रहे हो तो दिवाली मनाते उसके बाद लास्ट में क्या होता है, जितने फ़ोटोज़ होंगे आप अपलोड कहाँ करोगे? फेसबुक, इंस्टा, व्हाट्सएप और भी बहुत सारे हैं। तो वही सेफ के लिए अच्छे से जलाइए और ज़्यादा पोल्यूटेड मत कीजिए, जितना चाहिए उतना ही जलाइए। तो आज के लिए इतना ही, चले बाय, गुड नाइट एंड हैप्पी दिवाली।